नेपाल में ऐसी तबाही हुई कि सैकड़ों लोग मारे गए और कई लोग अब भी लापता हैं। लेकिन इसी बीच भारत ने मदद के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया। नेपाल में आई भीषण बाढ़ के बाद भारत ने राहत सामग्री और जरूरी दवाइयां भेजी ताकि वहां चल रहे रेस्क्यू और रिलीफ काम में मदद मिल, क्योंकि इस आपदा में घर, सड़कें और पुल तक बुरी तरह प्रभावित हुए हैं और लोगों को खाने पीने से लेकर दवाइयों और टेम्परेरी शेल्टर की जरूरत है। मेरी नजर में पड़ोसी देश की मदद सिर्फ रिश्तों की बात नहीं है। मुश्किल वक्त में बिना ये देखे कि सामने वाला कौन, मदद के लिए खड़ा होना ही असली इंसानियत और पड़ोसी धर्म है। बाकी भारत ने जो नेपाल की मदद की उसके लिए आपकी राय क्या है, कमेंट में जरूर बताना। एंड ऐसी ट्रेंडिंग न्यूज के लिए फॉलो माय चैनल।